If this is our fate, so be it. You leave me. Yeah, I woke up, I chose violence, choke up. These bitches silent, get fucked, nowhere to hide and no luck. I must oblige, I came to bludgeon all you pussy. हे गाइस, कैसे हो सब? आई होप बढ़िया होगे। आज हम बात करेंगे ऐसे बंदे के बारे में जिसका बस एक ही काम है, चिल्लाना। अरे यार सीधी अजीब जानवर है। अब इस डाकू के चुदे पे भी बात करेंगे, बट उससे पहले थोड़ा ज्ञान वाई के बारे में बात करते हैं। मुझे कुछ दिन पहले ही पता लगा था कि हमारे ज्ञान वाई की आईडी अनबैन हो चुकी है। क्या बात कर रहे हैं? हाँ, और नहीं तो क्या, मैं तो गरेना के ऑफिशियल इंस्टाग्राम पर गाली लिखने ही वाला था। कौन माधर चुद हमरा माल के फंसावला। बट तभी मुझे पता लगता है कि ज्ञान वाई की आईडी वापस बैन हो गई है। भाई ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया है। अब देखो, किसने बैन कराई किसने अनबैन कराई, आई डोंट गिव अ फक, क्योंकि ना तो मेरे बोलने से कुछ चेंज होने वाला है और ना ही मुझे इंटरेस्ट है, तो रहने देते हैं। जिसको इस पे वीडियो बनाना है वो बनाएगा। ज्ञान गेमिंग एक्सपोज्ड अनबैन रीजन। ए बोलने लाला, वो ज्ञान गेमिंग का आईडी अनबैन होके वापस बैन हो गया यार। हाँ तो क्या हुआ, पहले भी तो बैन ही था ना। नहीं लाला, वो हमारा आइडल है ने, हमको बहुत दुख हो रहा है, हम कूद जाएगा। अरे खत्म ही है क्या पूरा? एक टिप दूं तुझे? ए देने। दुनिया में ना एक शक्ल के 7 लोग होते हैं, तो तेरे साथ साथ ना उन 6 के भी माँ की चोट। अरे लाला यार, हर बार रिकॉर्ड करने के नाम पर बुला के बेइज्जती करवाते हो। 20 रुपया भेज दो पेटीएम, चलो साला सट्टर गिराओ। बॉबी गेमिंग। माँ का भोला, कौन जानवर घुस गया मेरे खेत में? हाय गेमर्स, आई एम बॉबी गेमिंग वर्स। प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल फॉर क्रेजी वीडियो। हे मैं कुछ बोल ही नहीं रहा, पर भाई साहब वो थोड़ा सा स्पेलिंग। अब भाई के सब्सक्राइबर 2 लाख से ज्यादा हैं, बट आई बेट कि तुम में से इसको कोई नहीं जानता होगा। क्या करे भाई, फेमस ही इतना है कि बॉबी नाम सर्च करते ही पीछे से सनी देओल चिल्लाने लगता है। भाई साहब अपनी बहन जरा आराम से ज्ञान गेमिंग भाई की फिर से आईडी बैन हो गई है। क्या बात कर रहा है, सच्ची में? हाँ भाई, मैं सच कह रहा हूँ। ओह सो सैड। मुझे ये बताओ गाइज, ये तो फिर क्या है मेरे भाई? हाँ जी, दिखाना जरा, मैं भी देखूं। 16 घंटा पहले मेरे भाई ज्ञान भाई आया है ऑनलाइन अपना, ठीक है, और इसके बाद में ये क्या लिख के आ रहा है भाई? अबे क्या मतलब क्या लिख के आ रहा है? वही आ रहा है जो पहले आता था, अकाउंट बैन। मुझे तो ये समझ नहीं आता, अब इमोशनल एडिट बन क्यों रहे हैं? और इसके बाद में ये क्या लिख के आ रहा है भाई? यही चुतिया लोग, पता है, फ्री फायर की माँ की चुत। मतलब क्या है भाई? फ्री फायर वाले चाहते क्या है आखिर में भाई? शायद से फेयर गेमिंग एनवायरनमेंट, या फिर कुछ दलालों को हटाना चाहते होंगे। फ्री फायर वाले चाहते क्या है आखिर में भाई? अरे बॉबी भाई, दिमाग में लेके घूमते हो क्या? मतलब हद है यार। इस वीडियो को ना इतना शेयर करना गाइस, फ्री फायर वालों के पास ये वीडियो जानी चाहिए। ओके भाई, कर दिया शेयर। तुम्हारा तो ऑरा ही खत्म हो गया भाई, तुम्हारा कुछ नहीं है भाई ऑरा। तेरी गोभी कोट डालेंगे रे। बॉबी भाई को कुछ नहीं बोलने का, बॉबी भाई को ओरा की जरूरत नहीं है, बॉबी भाई खुद में एक ओरा है, एल के साथ। अब तुम बस गेस करो कि ये हमारे मीशो वाले डाकू भाई ने अपना ऑरा फ्लेक्स करने के लिए क्या किया होगा। बस गेस करो, क्या ही बोला होगा। अरे बोसड़, दू क्या ऑर्डर देगा तेरी में की? अरे सॉरी मुटकू, अभी बताता हूँ। तो ये भाई सब अपना ऑरा फ्लेक्स करने के लिए अपने जैसे ही भांग बोस क्रिएटर का रिक्वेस्ट दिखाते हैं, द वन एंड ओनली अंश बॉन्ड। हाँ, वो ओ को यू से रिप्लेस कर लेना। अंश बूंद। ये देखो भाई, रागा भाई का आया फोन, रोड़ा हो गया राजीव चौक, लोग कार्ड बार अनलॉक करके गाड़ी आगे तो मोड़। ये जो डाकू भाई है ना, इनकी एक खासियत है कि ये भाई सब एक राउंड जीतते ही हीरोपंथी पे उतर आते हैं। मतलब सामने वाला 4 राउंड कुत्ते की तरह धो चुका होता है और ये भाई सब एक राउंड जीतते ही बौखला जाते हैं। बॉबी भाई, गेम प्ले और सैलरी तो नहीं आती है, शर्म ही कर लेते। आज बेटा तुम्हारा डाकू निकाल देगा गाइस, 4 डायमंड में गाइस ये। ओ भाई साहब, सब साइड हट जाओ भाई, डाकू भाई को बहुत जोर से लोकेश गेमर आ रहा है। अरे लोकेश भैया, वो डायमंड दे देते तो मुझे बिजली वाला पेंडल चाहिए था। लाइक नहीं करोगे ना, मत करो। फ्री फायर वालों ध्यान रखना, अगर मेरा ये नहीं निकला तो समझ लेना मैं। अरे भाई साहब, अपनी जरा आराम से मराइए। मतलब अगर नहीं निकला तो आम बैठ जाएगा कोठा। 4 डायमंड में निकाल के दिखाऊंगा। ठीक है भाई, दिखा। एक स्पिन में, वो भी। हाँ भाई निकालो यार, वेट कर रहे हैं हम लोग। ये वाला एनिमेशन, वो भी एक स्पिन में 4 डायमंड। अब तो ना निकले, बोस स्पिन से ज्यादा तो बातें घुमा रहा है।
ये शॉर्ट्स वालों का ना यही दिक्कत है, ये बस हवा और बातें ही पाते हैं। 4 डायमंड में निकाल के दिखाऊंगा। रोज के तेरी हेलो प्रोबी, हाँ बोलना। वो थोड़ा सा कंटेंट का हेल्प चाहिए था। बोल क्या हेल्प चाहिए? वो थोड़ा सा तेल चटाई दे देता तो मेरा दिहाड़ी निकल जाता ने। हाँ ले जा, वीडियो भी फ्री बैठा है ना अंश भाई? तेरी मी की साया ब्लाउज कौन देगा? छी बैच। अरे डाकू भाई साइज तो लेते जाओ, 42। खैर गाइस आज के लिए बस इतना ही। मेरे पास कोई टॉपिक था नहीं तो सोचा कुछ बकचोदी कर लेता हूँ। क्या मतलब सब में ही करता हूँ। बाय द वे नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगी एंड नेक्स्ट वीडियो Q&A ही अपलोड करूंगा। तो अगर अभी तक तुमने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब भी कर देना ताकि Q&A अपलोड होते ही देख पाओ। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।